रात के ठीक 12 बजे रोहन अपने गांव के पुराने घर में अकेला था। बाहर तेज हवा चल रही थी और खिड़की अपने आप चर चर कर रही थी। अचानक दरवाजे पर धीमी धीमी दस्तक हुई। रोहन ने सोचा कोई मजाक कर रहा है। जैसे ही उसने दरवाजा खोला, बाहर कोई नहीं था, लेकिन जमीन पर गीले पैरों के निशान अंदर की ओर जा रहे थे। उसका दिल तेज धड़कने लगा। निशान सीधे उसके कमरे तक पहुंचे और कमरे के कोने में अंधेरे से एक आवाज आई, दरवाजा तो तुमने खोला था, अब बंद कौन करेगा।